So what's up guys, welcome back to another video of Minecraft। तो guys मैं आ चुका हूँ Minecraft के वीडियो के साथ। तो फिर आप मेरे फ्रंट में देख सकते हो इतना बढ़िया घर। एक मैंने शीप फार्म बनाया है, छोटा सा शीप फार्म है बट रेड कलर की शीप्स बेटर। और देख सकते हो मैं अपना सुंदर सा घर, ज़्यादा कुछ नहीं करा है मैंने घर में। एक छोटा सा टॉप फ्लोर बनाना है जहाँ पे मेरा बेड रखा हुआ है, और स्टेयर्स के नीचे है एक छोटा सा बेसमेंट जहाँ मैं स्टोर करता हूँ। तो फिर क्या लगता है आप लोगों को? कैसे देख सकते हो मैं ना कभी एक्सप्लोर नहीं करा, बट वीडियोस में कभी एक्सप्लोर नहीं करा, बट मैंने करा था जब मैं खेल नहीं रहा था, मतलब जब मैं रिकॉर्डिंग नहीं कर रहा था तब मैंने देखा। एक सेकंड, मेरी इन्वेंटरी अभी देखो क्या दिखा आप लोगों को। डायमंड्स, कितने डायमंड्स दिखे? 12 ना। अब ये 12 डायमंड्स आए कहाँ से? अब खुद सोचो। एडिटर दिखाओ इनको कि ये डायमंड्स कहाँ से आए। अब आप लोगों ने देख लिया कि मेरे को डायमंड्स कहाँ से मिले, तो फिर चलते हैं एक्सप्लोरिंग करने। मैंने एक्सप्लोर करा, एकदम सामने एक विलेज है, वहाँ पे चलते हैं फटाक से। ओके तो गाइज एकदम बिल्कुल सीधा एक विलेज है, हमें वहाँ पे चलना है क्योंकि वहाँ पे मिलेगा हमें एक चीज़। तो फिर एकदम ऐसे बिल्कुल सीधा, ना इधर से लेफ्ट ना उधर से राइट, एकदम सीधा। सीधा का मतलब समझते हो ना? एकदम सीधा, ऐसे पहाड़ से ऊपर एक ब्लॉक भी नहीं हिलना, एकदम सीधा। सीधा मतलब सीधा, तो फिर बहुत सीधा है। तो फिर एंड आ गए हम लोग विलेज के अंदर। टन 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 आ गए। थोड़ी वॉल्यूम कम कर लेता हूँ, तो चलो थोड़ी सी बढ़ा देता हूँ, मेरे को थोड़ा सुनना चाहिए। तुमको ऑडियो कैसे पहुँचेगी वो में? गाडम खुद ठीक कर लेंगे। तो फिर इस विलेज में मेरे को ढूंढनी है एक कुछ बोन, ताकि मैं एक वुल्फ एक डॉग को पेट कर सकूं। अगर सैडल मिल जाए तो फिर सैडल भी बढ़िया है, क्योंकि दोनों चीज़ बढ़िया होती है। सैडल से हॉर्स ले लूँगा, बिकॉज आई जस्ट नीड अ पार्टनर। सो या
ख्याल से मुझे एक एंग्री वुल्फ मिल चुका है। और ले खाएगा, ये ले खा ले मुन्ना मुन्ना मुन्ना। यस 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 मुझे मिल गया मेरा डॉग। ये मुझे फॉलो करेगा अब, है ना? डोंट टेल मी मुझे लीड चाहिए इसको फॉलो करवाने के लिए। नो इट्स फॉलोइंग मी, इट्स फॉलोइंग मी। गो अटैक, नो कम फॉलो मी, फॉलो मी। Guys, I have never been so much happier. अब मुझे फॉलो कर रहा है ये। पानी के अंदर बहुत स्लो है, बट इनकी एक और ये टेलीपोर्ट कर। अब मैं इस डॉग को डाई करने की सोच रहा हूँ, पर रहने देता हूँ। तो इसको फूड खिलाते हैं। और ले लो आजा बेटा। ये टेलीपोर्ट भी हो सकते हैं, पक्का पूरी तरह टेलीपोर्ट हो सकते हैं। जब स्टैंड हो रहे हो, सिट हो रहे हो, तो फिर अपनी जगह पर रहेंगे। आज इसको खींच, इसको ये रॉ मटन खाएगा। Obviously it's a dog, dude. What am I thinking? चलो उस स्केलेटन को मार देते हैं। ओए कहाँ गया स्केलेटन? कहाँ पे गया? मर गया। वाह, मतलब वाह। तो अब घर तो आ चुके हैं, क्योंकि ये मेरी केव्स हैं। यहाँ पे मैंने टॉर्चेस लगा रखी है, तो फिर मतलब ये मेरा घर आ गया वो रहा। तो फिर रिवर को क्रॉस करते हैं, और आई होप ये टेलीपोर्ट होगा, क्योंकि हमने अभी इसको टेलीपोर्ट होते हुए नहीं देखा। That was a teleport. Suspicious. Okay. घर पहुंच गए हैं। इसके लिए घर बनाना पड़ेगा मुझे भी, क्योंकि ये मेरे घर में नहीं रह सकता।